फोटो में दिखाऊं कैसा है। बाबू क्या है ये? गुलाब जामुन। तुमको अच्छे लगते हैं गुलाब जामुन? कितने अच्छे लगते हैं? हैं? हाथ से बताओ कितना अच्छा लगता है। इतना बड़े। इतने बड़े अच्छे। और तुम कैसे ललचाते हो उनको देख के? कैसे कैसे कर रहे थे अभी? कैसे ललचाते हो उनको देखकर? अले भैया, अले अले भैया खा लेना, तुम्हारे ही हैं।